इसने अपना बच्चा छोड़ा हुआ है, ये बेगैरत है। तुमने बच्चा छोड़ा हुआ है, इतना ना नमूना सा बच्चा, तुम कहाँ घूम रहे हो? हाँ, तुम्हारा बच्चा उधर भूखा है 3-4 दिन से, तुम्हारा बच्चा भूखा है। उसको दूध दे दो ना, उसको दूध दे दो। हाँ, उसको दूध दे दो। तुम कहाँ हो गई थी? वो बेचारा इतना वो चीख रहा था, चिल्ला रहा था कई दिन से। हाँ, तुम कहाँ गायब हो गई थी? तुम्हारा बच्चा भूखा था। ए बिशो, तुम्हारा बच्चा भूखा है, उसको दूध पिलाओ। कहाँ जा रही हो? कहाँ जा रही हो? इधर आओ। है खाना खराब की बच्ची, इधर आओ। तो तुम्हारा बच्चा उधर गाड़ी के नीचे है। किधर जा रही हो? सके क्या कर रहे हो? भूख लगी है? इधर मछली मिला कि नहीं? हाँ, ये मेरी बहुत अच्छी फ्रेंड है, ये जो है ना मेरी अच्छी फ्रेंड है, बचपन से मेरे जो है ना अच्छी फ्रेंड है। मैं क्या करें? मगर ये दूर दूर होती है, अभी मेरे नज़दीक नहीं होती है। ये जो है ना तालाबों के साथ होती है, पोंड के साथ। उधर मछली इसको मिलता रहता है ना, मछली मर जाता है तो वो तालाब से फिर बंगाली लोग निकालते हैं और उसको डालते हैं। ये मेरे पहले जो ना मेरे साथ ही होती थी, अभी ये इधर बाहर घूमती रहती है। पिछो तुम उसका हाल पूछा करो, ठीक है? वो बेचारे, उसको भूख लगी होती है। कल मैंने उसको थोड़ा दूध दिया था। मछली का है कि नहीं? पिछो, मछली का है कि नहीं? मछली का है कि नहीं? मछली का है कि नहीं? डिनर किया? खाना खाया कि नहीं? खाना खाया आपने कि नहीं खाया? ये तुम्हें क्या हुआ? चोट लगी है क्या? ये तुम्हें चोट लगी है क्या? उधर जाया करो, ठीक है? वो छोटा बच्चा, बिल्ली का बच्चा है, उधर जाया करो। वो बेचारा भूखा है, कई दिन से भूखा है, उसके पास जाया करो, ठीक है? ठीक है ना? तो उसका है ना हेल्प किया करो, ठीक है? वो बेचारा भूखा है, उसकी माँ बेगैरत है, वो जो है ना उसको छोड़ के चली गई है। इतना भी उसको है ना ख्याल नहीं है कि वो बच्चा जो है ना भूखा होगा, उसको कुछ दे दूंगी। समझ गई? गुदगुदी हो रही है मुझे। गुदगुदी हो रही। पीछो, हाँ पीछो। और नन्ना मुन्ना सा बच्चा, वो बेचारा भूखा होगा अभी। मैं उसके पास जाता हूँ, देखता हूँ उसको दूध जो है ना, बाजार से दूध लाया कि नहीं मेरे दोस्त, वो बंदे ने, मैंने दूध मंगवाया था ना। समझ गई? इसने तो चक लगा दिया, बहुत ही खतरनाक कट लगा दिया। हाय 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 हाय,
ये क्यों गुस्सा हो गई क्या? नो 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 नो। गुस्सा हो गई। तुमने तो मेरे ऊपर शक लगा लिया, क्यों? मैंने तुमको क्या बोला था मेरे ऊपर शक लगाया? तुम लोग ऐसे फिर शक लगाते हो, ऐसा नहीं करो ना। एक बंदा इतना तुम्हारा साथ दोस्ती कर दे और तुम फिर ऐसे शक लगाते हो, ऐसा ना करो, समझी? ओटा कर लीजिए। तुम बिल्ली हो भी छोटा बच्चा बिल्ली का वो ख्याल नहीं रखते।